एक बार एक कुत्ता नदी के किनारे पानी पी रहा था। तभी अचानक उसका पैर फिसल गया और वह नदी में गिर गया। तेज बहाव में कुत्ता डूबने लगा। उसकी आंखों में डर था और सांसें टूटने लगीं। तभी उसी नदी में रहने वाला एक मगरमच्छ वहां आ पहुंचा। मगरमच्छ ने कुत्ते को देखा, उसकी बेबसी समझी और बिना देर किए उसे अपनी पीठ पर बैठा लिया। धीरे धीरे वह कुत्ते को नदी के बाहर सुरक्षित जगह पर ले आया। कुत्ता कांपते हुए जमीन पर खड़ा हुआ। उसकी आंखों में जिंदगी लौट आई। कुत्ते को बाहर छोड़कर मगरमच्छ चुपचाप वापस पानी में चला गया। आगे जानने के लिए सब्सक्राइब करो।